बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इजाज़ लाला आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आज हम बनाएंगे आलू चिकन का सालन शोरबे वाला। ये कैसे बनता है और इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, चलें फिर बनाते हैं। धो लेंगे, ऐसे पानी डाल कर टमाटर आलू वगैरह कट चाहिए। सबसे पहले आपने लेना है 2 प्याज। प्याज को ऐसे काट लेना है। तो प्याज हमने काट लिया है। अब देखते रखेंगे चूल्हे के ऊपर। इसके अंदर डालेंगे घी। आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गांव के अंदर ज़्यादातर घी इस्तेमाल होता है। तो घी हमारा माशाल्लाह से गर्म हो चुका है। इसके अंदर अब डालेंगे प्याज। प्याज को अच्छे से ब्राउन करना है। जब तक ये ब्राउन होगा हम ये और सब्ज़ी काट लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलू ऐसे काटने, थोड़े बड़े बड़े। ये शोरबे वाला सालन है तो बड़े आलू सही लगता है। ये जो रेसिपी है ये तो हर घर में है, आसान रेसिपी है, बनाना बिल्कुल आसान है इसको। लेकिन हम जो है मुख्तलिफ सी बनाएंगे थोड़ी सी, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। टमाटर काट लेंगे। टमाटर हमने डालने 2 पीस करके। 4 टमाटर लेने हैं आपने। चार टमाटर लेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक शेयर कर दें, ताकि आने वाली वीडियो आपको जल्द मिल सके। अब हम मिर्चें काट लेंगे। 2 पीस करने हैं मिर्चों के। ये ज़्यादा मिर्चें कम डालेंगे, 5-6 दाने डालेंगे मिर्चों के।
माशाल्लाह से अब हमारे प्याज ब्राउन हो चुके हैं। अब इसके अंदर डालेंगे टमाटर, 2 पीस करके डालने टमाटर। जब ये गल जाएंगे इसका छिलका उतार लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे पानी ताकि टमाटर नरम हो जाए। इसके ऊपर देंगे हम ढकना, तो 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। माशाल्लाह से टमाटर गल चुके हैं। अब इनका छिलका निकाल देंगे, इनका तो छिलका निकाल देंगे इनका। छिलका हमने निकाल लिया है टमाटर का, तो अब इसको कूट लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले, 1 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर और 1 चम्मच डालेंगे गरम मसाला। आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, 1 चम्मच नमक, मसाला हमारा तैयार हो चुका है माशाल्लाह से। अब इसके अंदर चिकन डालेंगे। चिकन के बाद अब डालेंगे 1 चम्मच लहसुन और 1 चम्मच अदरक का। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है। माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा कलर आ रहा है इसका। बहुत प्यारी खुशबू आ रही है इसकी। तकरीबन 50 ग्राम दही है, ये डालेंगे इसके अंदर। सलान 5 मिनट के लिए इसको ढक देंगे। माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत कलर आ रहा है माशाल्लाह। अब हम इसके अंदर डालेंगे आलू। अब हम डालेंगे आलू। इसको 10 मिनट के लिए अब
मसाला अच्छे तरीके से भून लिया है। इसको अब इसके अंदर डालेंगे 1 लीटर पानी और इसको ढक देंगे। अब इसके अंदर 1 लीटर पानी डालेंगे। 15 मिनट के लिए ढक देंगे। माशाल्लाह से अब हमारा सालन तैयार हो चुका है। बहुत ही प्यारी खुशबू है और बहुत ही प्यारा कलर। अब हल्का सा धनिया डालेंगे इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको डालते हैं, चेक करते हैं। ये गांव के अंदर शोरबे वाला सालन पसंद किया जाता है। इंशाल्लाह आपको भी ये पसंद आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा बना है सालन। आप भी घर पर चेक कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा और बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।